एवरीवन, कैसे आप सभी। आज हमारे पास स्प्लेंडर प्लस 2010 मॉडल बाइक आई हुई है और इसमें प्रॉब्लम क्या है गाइस, आप सबको हम सीधा दिखा दे, बताने की क्या जरूरत है। तो हम बाइक को स्टार्ट करते हैं। आप सभी जैसे देख सकते हैं आप सभी जैसे कि साउंड इसका सुने हैं, क्रैंक का जो है बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। तो हम इसका फुल इंजन खोलने वाले हैं, पूरा डिसअसेंबल करने वाले हैं और दिखाने वाले हैं इसमें क्या क्या दिक्कत है, क्रैंक का आवाज़ है या और कोई दिक्कत है। तो हम लोग इसका फुल इंजन खोलेंगे और एक एक पार्ट के बारे में अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करेंगे, बताएंगे कैसे क्या खुलेगा और कैसे क्या फिट होगा और कैसे गियर बैठेगा, क्रैंक बैठेगा, रिंग कैसे बैठेगा, पिस्टन बैठेगा। तो सब इसी वीडियो में हम लोग पूरी फुल जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए हम इसको ओपन करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से 17 नंबर की गोटी पाने से इसका जो है मोबिल का नट खोल के गाइज मोबिल निकालेंगे। आप सबको दिखा दें, ये हमारा 17 नंबर का गोटी लग गया। और तो गाइज सबसे पहले हम यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मोबिल को निकाल लेते हैं, उसके बाद एक एक प्रोसेस दिखाएंगे कि इंजन कैसे ओपन करना है। ये वीडियो गाइस सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। जो लड़के अभी सीख रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। उसके बाद गाइस उसके बाद हम लोग ये क्लच केबल को यहाँ से रिमूव कर देंगे। ये हमने क्लच केबल को भी ओपन कर दिया है। उसके बाद हम 10 नंबर के रिंच के मदद से ये किक को भी ओपन कर देंगे। तो हमने किक को भी ओपन कर लिया। अब इसके बाद गाइस हम क्लच चेम्बर को ओपन करेंगे। तो क्लच चेम्बर ओपन करने से पहले सबसे गाइस हमें वो गेज खोलना रहेगा। गेज खोलने के बाद 8 नंबर टी पाने के मदद से हमें ये सारे बोल्ट को ओपन कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो हम लोगों ने सारे नेट को यानी बोल्ट को ओपन कर लिया है। आठ बोल्ट रहते हैं टोटल, सारे को अच्छी तरीके से ओपन करना है। और कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं चेम्बर बाहर आ जाएगा। तो ये क्लच चेम्बर गाइस ओपन हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद हम लोग ये 4 स्क्रू दिख रहा होगा, इसको ओपन करेंगे। तो पेचकस की मदद से ये बैलेंसर प्लेट के स्क्रू को चारों को ओपन कर लेंगे कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हैं। तो ये बैलेंसर प्लेट को के नट को हमने स्क्रू को चारों ओपन कर लिया। प्लेट को बाहर करेंगे गाइज। इसको हम लोग फिट करते समय इस प्लेट का क्या काम होता है, कैसे काम करता है और इसका क्या मतलब है, फिट करते वक्त ये बताएंगे इसमें।
अभी तो हम लोग सिर्फ ओपन कर रहे हैं सारे एक एक पार्ट को। गाइज आप देख सकते हैं प्लेट निकालने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, यानी बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से ट्रिक लगा के ओपन करेंगे। तो आप देख सकते हैं पेचकस के मदद से बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हुआ। तो हमने बैलेंसर प्लेट को ओपन कर लिया है। इसके बाद हम ये बैलेंसर नट को खोलेंगे जो स्टार वाला होता है। आप देख सकते हैं टॉमी की मदद से और इसके पुलर की मदद से, ये कुछ इस तरह का पुलर है, आप सबको दिखा दें। आप देख सकते हैं इसकी मदद से हमने बैलेंसर नट को भी ओपन कर लिया है। अब बैलेंसर भी हमारा इतना इजीली बाहर आ गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये क्लच प्लेट को ओपन करेंगे। इसके बाद हम ये 10 नंबर का 4 बोल्ट लगा हुआ है, इसको ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये प्लेट ओपन हो गया है और ये 4 स्प्रिंग है। उसके बाद हम ये स्टार वाले नेट को खोलेंगे। पहले ये हमें 4 मुंह का पुलर लगाना है, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आप। उसके बाद हमारा यही गोटी फिर से पलट के इस साइड से लगेगा, कुछ इस तरीके से। तो वीडियो में गाइज हम पूरा एक एक पार्ट, एक एक नट, एक एक स्क्रू में पूरा प्रॉपर तरीके से दिखा रहे हैं, कुछ भी स्किप नहीं कर रहे हैं। तो इसके वजह से वीडियो भी लंबा बनेगा। तो गाइज अगर वीडियो पूरा देखोगे तो अच्छी तरीके से पता चलेगा। तो ये हमारा क्लच प्लेट जो है असेंबली बाहर आ गया है। एक हमारा ये वार्सल रहता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उसके बाद ये हमारा एक कट वार्सल रहेगा, इसमें 2 होता है गाइस, एक अभी दिखाते हैं। तो कट वार्सल के गाइस जैसे 2 कट वार्सल रहता है, और कैसे लगेगा, कैसे फीड होगा, ये सब फीड करते वक्त बताएंगे। और क्लच प्लेट इसी वक्त हम क्लच सेंटर और क्लच हब को चेक कर लेते हैं, कटा पिटा तो नहीं है, क्योंकि एक एक पार्ट चेक करते हुए, खोलते हुए, चेक करते हुए जाना है। तो हमारा ये क्लच सेंटर एकदम फर्स्ट क्लास नया जैसा है, और क्लच प्लेट हमारा गाइज ख़राब हो चुका है, और ये क्लच हब भी एकदम सही है, कटा नहीं है कुछ भी। और इसमें गाइज जो है क्लच प्लेट ख़राब हो गया है, और प्रेशर प्लेट जो है आप देख सकते हैं प्रेशर प्लेट एकदम सही है। तो इसमें हमें क्लच प्लेट सिर्फ चेंज करना रहेगा। और इसमें हम फिट करते वक्त गाइज एक बार फिर से बता दें क्या क्या नया लगेगा, क्या क्या नहीं लगेगा, और कैसे फिट होगा, एक एक चीज़ बताएंगे। चलिए क्लच हाउजिंग को बाहर कर लेते हैं। उसके निकालने से पहले एक स्टार वार्सल रहता है, आपको दिखा दें। इसे बहुत ध्यान में रखना है गाइस, नहीं तो बाद में बहुत दिक्कत होगा। चेक करो प्लेट है कि नहीं, है ना गाइज। ये हमारा क्लच कटोरा है, जो कि क्लच कटोरा गाइज बहुत बुरी तरीके से ख़राब हो गया है। हम आप सबको दिखा दें, हाथ पोछें। और गाइज आप सब देख सकते हैं क्लच कटोरा हमारा जो है कितना बुरी तरीके से ख़राब हो गया है। देख सकते हैं आप, बड़े बड़े गड्ढे बन चुके हैं, मोटे मोटे। इसकी वजह से क्या है,
जब हम लोग बाइक को स्टार्ट करने के बाद क्लच लेने के बाद गियर डालते हैं ना गाइज, तो वो गाड़ी झटका लेता है, इसे खच करके आगे बढ़ता है। तो यही प्रॉब्लम होता है गाइज, जो गाड़ी गियर में स्टार्ट करने के बाद क्लच लेके हम लोग गियर डालते हैं ना तो झटका लेता है। तो ये हम लोग क्लच कटोरा भी नया डलवाएंगे। तो उसके बाद एक बुश था, बुश दिखाओ यार गाइज। इस हाउजिंग में ये बुश भी लगता है और यहाँ पे एक वाशर भी पीछे रहता है, ये सब ध्यान में रखना है, ये वाशर है। सो गाइज क्लच प्लेट, क्लच हाउजिंग सब हमने ओपन कर लिया है। ये हमारा है प्राइमर गियर गाइज, प्राइमर गियर अभी सही है। प्राइमर गियर ख़राब होने से गाइज गाड़ी जब हम लोग चलाते हैं, गाड़ी चलने में सौ करके आवाज़ आती है एक अलग से। तो भी प्राइमर गियर ये सही है, कटा पिटा नहीं है। तो प्राइमर गियर हमने निकाल लिया है। उसके बाद हम ये गाइज ऑयल पंप को ओपन करेंगे। हम लोग इसको ओपन कर लेते हैं। सो गाइज हमें पंप खोलने के लिए ये 3 स्क्रू लगे रहते हैं, तो इसको पहले हम लोग पेचकस से खोल के देखेंगे। नहीं खुलता तो क्या करेंगे, देख सकते हैं गाइज ओपन नहीं हो रहा है। तो इसमें हम एक 6-7 नंबर का रिंच लेंगे और कुछ इस तरीके से खोलेंगे, आपको दिखा दें। तो गाइज आप देख सकते हैं कितना इजीली सारा स्क्रू जो है ओपन हो गया। कुछ इस ट्रिक की मदद से कितना भी स्क्रू जाम हो, कोई भी दिक्कत हो तो आसानी से खोल सकते हैं। तो आज भाई पहले यका खोला तो पहले हवा खोलत रहो। यही बेटा हुआ मैं यहाँ कुल बोल दियो, सब सुना है, आओ और बता दियो ज्ञान। तो गाइज आप सब देख सकते हैं पंप हमारा ओपन हो गया। यहाँ पे कुछ बकचोद लोग रहते हैं जो कि मतलब फोकट का ज्ञान देते रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उससे, इतना सब मस्ती चलता रहता है। तो ये पंप हमारा ओपन हो गया और ये पंप यहाँ पे एक बुश रहता है गाइज, आपको दिखा दें। और ये बुश को हमें निकाल के रख देना है। यहाँ पे सारा पार्ट इसका हमने जमा कर दिया है और ये तीनों स्क्रू। चलिए हमारा क्लच प्लेट का साइड ओपन हो रहा है गाइज। इसके बाद हम ये गियर चेंजर पत्ती को ओपन कर लेते हैं 5 नंबर एलेंकी से। तो गाइज आप सब देख सकते हैं गियर चेंजर पत्ती का जो नेट है, स्क्रू है, वो पहले से ही लूज था गाइज, और ऐसा होना नहीं चाहिए। ये गियर चेंजर पत्ती हो गया गाइज। इसको खोलने के बाद हमें इसमें ये चेक करना रहता है, इसमें प्ले तो नहीं है। तो गाइज प्ले 1 भी % नहीं है, तो ये हमारा भी एकदम सही है। तो चलिए इसके बाद हम ये ओपन कर लेते हैं इस वाले पत्ती को, जो वो गियर को सिलेक्ट करता है। हमने ये 10 नंबर टिक्की पानी की मदद से ओपन कर लिया। इसके बाद हम ये मोबिल जाली को भी ओपन कर लिया है गाइज। इसको इसमें कितना सारा डस्ट वगैरह जमा हुआ है मोबिल फिल्टर में, तो बांधते वक्त दिखाएंगे कैसा क्या क्लीन करके क्या करेंगे। उसके बाद हम ये उधर से पहले गियर लीवर को ओपन करेंगे, फिर गियर सिलेक्टर भी बाहर निकालेंगे। तो गियर सिलेक्टर को बाहर निकालने के लिए गाइज इसको क्या करने वाले हैं, तो चलिए उधर से दिखाते हैं। तो 8 नंबर टी पाने के मदद से गाइज यहाँ पे हमने इस हाफ कवर को ओपन करना है। तो आप देख सकते हैं हाफ कवर जो है दोनों नट खुल गया। उसके बाद हम गियर लीवर को भी 10 नंबर का बोल्ट लगा हुआ रहता है, इसको भी ओपन कर लेंगे। तो
देख सकते हैं हमारा गियर लीवर जो है बाहर आ गया और हाफ कवर भी। तो अब दिखाते हैं गाइज कि गियर सिलेक्टर हमारा जो है कैसे ओपन होगा। इधर से वहाँ पे हमने वो सब ओपन कर लिया है। तो चलिए इसके बाद दिखाते हैं। उसको ओपन करने के बाद एकदम आराम से इजी से गियर सिलेक्टर जो है बाहर आ जाएगा। ये लगा लो। आप देख सकते हैं गियर सिलेक्टर बाहर आ रहा है। इधर से थोड़ा सा करने के बाद ये गाइस थोड़ा तो प्रॉब्लम हो रहा है गियर सिलेक्टर निकालने में, लेकिन इतना प्रॉब्लम नहीं होता गियर सिलेक्टर निकालने में। पता नहीं क्यों दिक्कत कर रहा है। तो गियर सिलेक्टर गाइस बाहर आ गया है और इसमें डस्ट वगैरह गाइस यहाँ पे जमा था, आप सब देख सकते हैं। इसी वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था गियर सिलेक्टर निकालने में, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद गाइस उसके बाद हम गाइस इस प्लेट को खोलेंगे। और ये प्लेट खोलने के लिए यहाँ पे एक 10 नंबर का ये बोल्ट दिया हुआ है और 10 नंबर टिप आने की मदद से वो प्लेट हम लोग ओपन कर लेंगे। वहाँ पे एक वाशर रहता है। हाँ, ये वाशर गाइस अगर खो जाएगा तो यहाँ से मोबिल जो है लीक करने लगेगा, तो उसको हमें ध्यान में रखना है। और इस प्लेट को यहाँ से कुछ इस तरीके से ओपन हो गया एकदम। और उसके बाद हमें 8 नंबर के टिप आने की मदद से ये दोनों बोल्ट को लूज कर लेना है। आप देख सकते हैं जो है यहाँ पे दोनों बोल्ट जो है 8 नंबर के टिप आने की मदद से ओपन कर लिया है। और मैग्नेट गाइस उसके बाद हम मैग्नेट को ओपन करने वाले हैं। तो मैग्नेट को ओपन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे 14 नंबर का एक नट दिया हुआ रहता है। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। ये हमारा है मैग्नेट पुलर और यहाँ पे लगाएंगे 14 नंबर का गोटी। तो नेट को हमने 14 नंबर की गोटी से ओपन कर लिया है। तो गाइस ये हमारा नट ओपन हो गया। अब उसके बाद हम ये पुलर को ओपन करेंगे। तो गाइस अगर यहाँ पे पुलर लगता है और पुलर ना हो तो कैसे हम मैग्नेट को ओपन कर सकते हैं ये भी दिखाते हैं। क्योंकि गाइस पुलर हमारे पास था तो पुलर अभी नहीं है, कोई मांग के ले गया है। मिस्त्री तो भी लेके नहीं आया, फ़ोन किया था तो उसका इंतज़ार हम लोग कर नहीं सकते, क्योंकि हमें इंजन को खोलना है। तो किस जुगाड़ से खोल सकते हैं आप सबको दिखा दें। गाइस आपको बता दें, हमने मतलब ट्राई करने जा रहे थे, जैसे ऐसे पेचकस लगाया, वीडियो में दिखा नहीं पाया और मैग्नेट खुद का खुद बाहर आ गया। झूठ नहीं बोल रहे, नहीं तो समझो झूठ बोले। ऐसे हमने यहाँ पे पेचकस लगाया ये वाला और खट दे खुद ही बाहर आ गया मैग्नेट। तो इसका वीडियो नहीं दिखा पाए और हमारे पास पुलर नहीं था, जो है मिस्त्री एक मांग के लेके गए थे, नहीं लाए थे। तो चलिए मैग्नेट जो है हमारा ओपन हो गया। उसके बाद हम ये
एक स्क्रू यहाँ पे और एक स्क्रू यहाँ नीचे पे लगा हुआ है। इसको ओपन कर लेते हैं। तो मैग्नेट ओपन हो गया है गाइज। उसके बाद आप देख सकते हैं वही ट्रिक वही जुगाड़, ये यानी कि कॉइल प्लेट हमारा कुछ इस तरीके से वही ट्रिक से इस पेज को भी खोल लेते हैं। तो गाइज देख सकते थे ये कॉइल प्लेट का जो है ये नीचे वाला स्क्रू तो खुल गया, ऊपर वाला खुलने में थोड़ा दिक्कत हो रहा था। कुछ इस तरीके से हमें हल्का सा चोट मार लेना है, ज़्यादा तेज़ नहीं मारना है कि प्लेट वगैरह टेढ़ा हो जाए या कुछ टूट जाए। तो बस इस तरीके से फिर से हम लोग एक बार ट्राई करते हैं। देख सकते हैं ये भी स्क्रू जो है ओपन हो गया कॉइल प्लेट वाला। तो अब हम कॉइल प्लेट को बाहर कर लेते हैं। तो यहाँ से गाइस सबसे पहले हम न्यूट्रल वायर को निकाल देते हैं, जो हमारा गाड़ी गियर और न्यूट्रल बताता है यहाँ से। तो चलिए ये भी ओपन हो चुका है। और गाइस कॉइल प्लेट बाहर निकालने के लिए यहाँ कॉइल के वायर का कपलर लगा हुआ है। सबसे पहले हम इस कपलर को ओपन कर लिए हैं और कपलर हमारा यहाँ से बाहर हो गया। और यहाँ से इसको हम कुछ इस तरीके से बाहर कर लेते हैं और उसके बाद हम प्लेट को भी ओपन कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। गाइस देख सकते हैं बहुत ही प्यार मोहब्बत से हमें बाहर निकालना है ताकि प्लेट वगैरह टेढ़ा ना हो। तो प्लेट जो है पेचकस की मदद से बाहर आ गया है, आप लोग देख सकते हैं। ओह माय गॉड गाइस, यहाँ पे थोड़ा दिक्कत दिख रहा है। प्लेट पता नहीं क्यों आप सबको दिखा दे पूरा कटा हुआ निकला है। पकड़ो इसको हम दिखाएं। ये पता नहीं किस वजह से आप सब देख रहे हैं यहाँ पे प्लेट इतना ज़्यादा सारा कटा हुआ है। तो किसकी वजह से कटा हुआ है गाइस, ये वाली जो है ये वाली गरारी जो है गाइस देख सकते हैं टूट गया है, ऑयल पंप गरारी। और इसी के वजह से ये प्लेट भी कट गया और इसी के वजह से गाइस ये ऑयल पंप गरारी कटने के वजह से हम आप सबको भी दिखाएंगे। इसी के वजह से जो है इसका क्रैंक का आवाज़ भी आने लगा है, क्योंकि ऑयल पंप गरारी टूटने के वजह से नहीं ऑयल अच्छे से यानी मोबिल सप्लाई नहीं कर पा रहा था, ना क्रैंक में और ना ही यहाँ मतलब पिस्टन में, हेड में या टाइमिंग चेन में कहीं भी ऑयल सप्लाई नहीं हो रहा था। और ये पंप के टूटने की वजह से जब पंप नहीं वर्क कर रहा था गाइस, तो हम एक बार अच्छे से एक्सप्लेन कर दें कि इंजन सीज क्यों हुआ है। आप सब देख सकते हैं यहाँ पे पंप लगता है और ये पंप यहाँ से घूमता है, तो उस गरारी की मदद से ऑयल वो पंप खींचता है अंदर। तो उसके थ्रू गाइस जब मोबिल अंदर जाता है तो ये आपका जो होल दिख रहा है यहाँ पे चेम्बर में, तो इस चेम्बर में आता है और ये चेम्बर का होल गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे बैठता है ये वाले होल में। तो जो ये होल है और हमने ये होल दिख रहा है, अब अच्छे से हम बता ही दें सीज क्यों हुआ है इंजन। तो इस होल में गाइस मोबिल आता है और ये प्लेट कुछ इस तरीके से जो है बैलेंसर लगा रहता है, आप सबको दिखा दें। इसके थ्रू यहाँ पे ऑयल आता है और यहाँ से आने के बाद जो ये बैलेंसर यहाँ पे लगा रहता है और नेट वगैरह टाइट रहता है। अब हम प्लेट एक बार रख दें, ये हमारा हो गया बैलेंसर का प्लेट गाइस। अब आप सबको मैंने दिखा ही दिया, यहाँ पे एक होल रहता है, इसमें होल रहता है और ये होल मतलब
क्रैंक, ये वो होल जो क्रैंक में ऑयल जाता है मोबिल, और ये होल हो गया गाइस। जब इस होल के थ्रू यहाँ पे ऑयल आता है और इसके थ्रू होते हुए इस चेम्बर के यहाँ से मोबिल जो है हमारा पास होता है गाइस। जब हम लोग चेम्बर इसको ऐसे फिट करते हैं तो ये जो होल है मतलब बुश टाइप का बना हुआ रहता है, इसमें जाके फिट होता है। तो यहाँ पे फिट होता है तो जो इसके थ्रू मोबिल सप्लाई करता है तो हमारा क्रैंक असेंबली यानी क्रैंक बेरिंग क्रैंक असेंबली पिस्टन में जाता है। तो इसी वजह से वो ऑयल पंप गरारी टूटने की वजह से जो है यहाँ पे पंप घूम नहीं रहा था। यानी हम पंप को एक बार दिखा दें, जो ये पंप है यहाँ पे ऐसे एक बार मिस्त्री घुमा के दिखाना। हाँ, पंप गाइस ऐसे जो है वर्क करता है, एक दिखाते हैं, देखो ऐसे वर्क करता है। तो ये पंप जो है मोबिल उठाता है, तो वो गरारी टूटने की वजह से पंप नहीं चल रहा था, तो यहाँ सब ऑयल यानी मोबिल सप्लाई नहीं हुआ और इसमें क्रैंक असेंबली तक ऑयल नहीं पहुँचाया। तो इसके वजह से ये जो है क्रैंक और आवाज़ कर गई, सीज हो गई, और उसका जो बेरिंग छल्ला वगैरह था सब टूटा होगा गाइज, एक अंजाद बता रहे हैं। तो इस गाड़ी का जो क्रैंक आवाज़ करने लगा मेन कारण गाइज यही है, क्योंकि अब खोलने के बाद पता चला तो हम सोचे कि इसी में बता दें कि इंजन जो है सीज क्यों हुआ और आवाज़ क्यों किया। तो चलिए, हमने कोशिश किया है अच्छी तरीके से बताने का कि इंजन सीज क्यों हुआ है और आवाज़ क्यों करा। तो चलिए इसके आगे हम लोग इंजन को ओपन करते हैं कि और इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। तो उसके बाद गाइस हम ये बॉक्स खोलेंगे जहाँ पे 10 नंबर का टी लगा हुआ है। ये वैसे सबको पता है, इसको खोलना ही पड़ता है। तो चलिए अभी हम लोग हेड वगैरह खोलने वाले हैं, तो इसके बाद दिखाएंगे। तो हमने ये टूल बॉक्स को ओपन कर लिया और सबसे पहले गाइज यहाँ से 8 नंबर का 2 बोल्ट लगा हुआ है कार्बोरेटर का, इसको ओपन कर लिए हैं गाइज। वैसे हम इंजन क्यों सीज हुआ है अपनी तरफ से पूरा कोशिश किए हैं समझाने का, उम्मीद है आप सबको समझ में आ जाए। तो चलिए हम कार्बोरेटर के दोनों बोल्ट को ओपन कर लेते हैं। तो गाइज हमने इसको कार्बोरेटर को ओपन कर दिया और इस पाइप को भी अलग करो। तो ये पाइप भी हमने अलग गाइज। उसके बाद हम एयर कूलर के पाइप को ओपन करेंगे। ये है हमारा एयर कूलर पंप, जो कि यहाँ से आप देख सकते हैं कनेक्शन रहता है। तो गाइज यहाँ पे हमने 8 नंबर का यहाँ पे और 2 नट यहाँ पे लगा था, हमने ओपन कर लिया है, जो कि ये हमारा एयर कूलिंग पंप है गाइज। और उसके बाद गाइज हमने ये एयर कूलर के पाइप को ओपन कर लिया है, जो हमारा यहाँ पे इंजन को कूल करता है। उसके बाद हम सबसे पहले गाइस साइलेंसर को ओपन कर लेते हैं। हमने अभी तक साइलेंसर को भी नहीं ओपन किया था, तो साइलेंसर को भी ओपन कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे हम लोगों ने साइलेंसर जो है ओपन कर लिया है। तो चलिए इसके बाद हम लोग हेड को खोलेंगे। सुना वाला टाइमिंग चेन टॉप गरारी निकालने के बाद गाइज हमें ये नेट को ओपन करना है, आप सब देख सकते हैं। उसके बाद हम इस टैपिड ढक्कन को गाइज ओपन करेंगे 17 नंबर पाने की मदद से। तो चलिए इस ढक्कन को हम लोग ओपन कर लेते हैं। जो है एक ढक्कन सेम नीचे के साइड लगा हुआ है, कुछ इस तरीके से उसको भी ओपन कर लेंगे। तो ये हमने टैपिड ढक्कन को ओपन कर दिया है।
उसके बाद ये हम चारों टॉप नट को ओपन करेंगे गाइज। तो कुछ इस तरीके से 10 नंबर पानी की मदद से टॉप के चारों नट को ओपन कर देंगे गाइस। हेड को बाहर करने से पहले गाइज हमें हारन खोलना पड़ता है। हारन खोलेंगे तभी जो है हेड बाहर आएगा। तो हम लोगों ने जो है गाइज हारन भी ओपन कर लिया है। तो चलिए अब हेड को बाहर कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से आप लोग देख पा रहे होंगे जो है वो हमारा जो टॉप प्लेट था और ये हमारा हेड जो है गाइज बाहर आ गया। तो अभी हेड को इसे हम रख देते हैं, बाद में ओपन करके इसमें देखेंगे। वाल इसका जो है गाइज पूरा डैमेज हो चुका है, इसमें कोई शक नहीं है। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं पूरा केम साफ टॉप गाइस सब ख़राब हो चुका है, क्योंकि यहाँ तक ऑयल आ नहीं रहा था, पूरा सूखा पड़ा हुआ है। आप सबको दिखा दें, अभी हम इसको ओपन करके दिखाएंगे इसमें क्या क्या हेड में ख़राब है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो बड़ा वाला रोलर रहता है उसका नट ओपन कर लिए हैं। अब रोलर को भी बाहर कर लेंगे गाइस। तो सबसे पहले हम ये नट खोलेंगे, इस नट को ओपन कर देते हैं। 10 नंबर का है नट, नहीं गाइस बोल्ट है। तो सबसे पहले हम इसको ओपन कर देते हैं कुछ इस तरीके से। हमने इसको ओपन कर दिया। अब गाइस जो है कुछ इस तरीके से हमें ब्लॉक भी बाहर कर लेना है। आप देख सकते हैं ये हमारा बड़ा वाला रोलर है, जो कि ये सब पूरा ख़राब हो चुका है। गाइस रोलर तो अपना ओरिजिनल है हीरो का। 1 मिनट पकड़ना दिखाऊं ज़रा। चमक नहीं रहा यार, इसको यार पोछो। हीरो का रोलर है, ओरिजिनल है, देख सकते हैं गाइस हीरो का ओरिजिनल रोलर है। तो अभी हम देखते हैं ये पंप किस कंपनी का लगा हुआ है, जो कि इतना टूट गया है और इसी के वजह से पूरा इंजन सीज हो गया है। तो अभी हम चेक करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ इसको ओपन कर लेते हैं, पिस्टन को। इसका लॉक जो है गाइस बाहर आ गया। अब हम उधर से गजन पिन को ओपन कर लेते हैं। अरे बाहर कर लो यार ब्लॉक को। ये है जो गाइज हमारा यार क्रैंक में पिले नहीं बता रहा है यार। 1 मिनट करना ज़रा। ये हमारा है पिस्टन और रिंग पिस्टन, जो कि बहुत ही बुरे हाल हो रखे हैं इसके, देख सकते हैं। और ये है ब्लॉक, जो गाइज ब्लॉक 1 मिनट पकड़ना भाई, इसको दिखा दूं। आड़ा टेढ़ा घिसा हुआ है इसके अंदर। एक स्टेप दिखाते चलो, बताते चलो। ब्लॉक बहुत ही ज़्यादा चमक रहा है गाइज। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसा आड़ा टेढ़ा ब्लॉक जो है पूरा घिस चुका है। ऐसे सेम इधर भी है,
देख सकते हैं आप, पूरा क्लियर आड़ा टेढ़ा घिसा हुआ है। और इसमें भी जो है ये ऑयल रिंग है, पूरा ब्लॉक हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा इसमें डस्ट जमा हुआ है, तो इसलिए गाड़ी धुआं भी मार रही थी। तो चलिए अब इसके बाद हम लोग चेक करते हैं। टाइमिंग चेन देखो किस कंपनी का है गाइस, टाइमिंग चेन तो ओरिजिनल टाइमिंग चेन है गाइस। हीरो का पकड़ना एक बार दिखाओ, ये गाइस हीरो का जो है ओरिजिनल टाइमिंग चेन है, ये लिखा हुआ है हीरो। और ये जो पंप गरारी टूटा हुआ है ये कौन सी कंपनी का अभी देखते हैं। देख सकते हैं गाइस, ये पंप गरारी इसमें ऑटोमेटिक टूटा हुआ था, तो इसलिए जो है पंप काम नहीं कर रहा था, तो पूरा इसलिए इंजन सीज हुआ है। यही कारण है गाइस सीज होने का। तो कभी भी टाइमिंग चेन डाले गाइस तो ये जो ऑयल पंप गरारी है ये ओरिजिनल ही डाले, लोकल ना डाले। लोकल डालने पर यही होगा गाइस। अब आप सबको हम दिखा दें टाइमिंग चेन किट। गाइस ये हो गया इस गाड़ी का टाइमिंग चेन किट। ये छोटा रोलर गाइस जो कि जेन्युइन कंपनी का है, ठीक है गाइस। और ये हमारा हो गया टॉप गरारी बड़ी वाली, ये भी हीरो जेन्युइन का हो गया, ठीक है गाइस। ये भी इसमें कोई शक नहीं है, हीरो का जेन्युइन है। और ये हमारा जो टाइमिंग चेन है गाइस ये भी हीरो का जेन्युइन ही है। और ये जो बड़ा वाला रोलर है गाइस हमने पहले ही क्लियर कर दिया गया, ये भी हीरो का जेन्युइन है। अब पता नहीं कौन मैकेनिक भाई इसका टाइमिंग चेन डाले हैं, वो सब सारे किट हीरो का जेन्युइन डाले हैं, लेकिन जो ऑयल पंप गरारी है सबसे मेन गरारी जो कि इंजन का लाइफ बढ़ाता है, और इसी के वजह से पूरे इंजन में मोबिल यानी कि ऑयल का पूरा मतलब सप्लाई करता है, पूरे इंजन में मोबिल का सप्लाई करता है। अब पता नहीं कौन मैकेनिक भाई इस पंप को लोकल डाल दिए हैं पूरा, आप देख सकते हैं ये लोकल गरारी है। अब भाई ने टाइमिंग चेन ओरिजिनल डाला, ये वाला रोलर ओरिजिनल डाला, ये भी ओरिजिनल डाला, ये भी ओरिजिनल। अब ये सब सारे ओरिजिनल डालने के बाद ये लोकल गरारी पता नहीं क्यों मैकेनिक भाई डाल दिए इसको, इसकी वजह से पूरा इंजन की वाट लग गई है और पूरा खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी। हम आप सबको दिखा ही दिए हैं पहले ही। तो अब आप सोचिए पूरा किट जो है ओरिजिनल कंपनी का डाले हैं, सिर्फ ये ऑयल पंप जो है लोकल कंपनी का डाल दिए, इसके वजह से ही पूरा इंजन सीज हुआ है। बाकी इसके आगे भी हमने बता दिया है कि इंजन क्यों सीज हुआ है, तो यही मेन कारण है गाइज। तो चलिए गाइज यहाँ सब हो गया है। अब हम इस गियर बॉक्स को बाहर निकाल लेते हैं चेचिस से, यानी जो हमारा है इंजन बाहर उतार कर, और इसके क्रैंक को चेक करवाते हैं, और गियर को, गियर ड्रम को, गियर सिलेक्टर को, एक एक चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, ताकि गाइज वीडियो पूरा देखना मज़ा आएगा, इंटरेस्टिंग होगा। और एक ही छोटा सा लापरवाही की वजह से कैसे पूरी इंजन की वाट लगी पड़ी है। तो ये मैकेनिक भाई, कोई भी मैकेनिक भाई हो, लोकल सब डाल देना, मतलब बाहर का जो पार्ट है, क्लच केबल, क्लच लीवर, ब्रेक शो वगैरह कुछ भी लोकल डालना, जहाँ तक कि एक बार टाइमिंग चेन भी लोकल डाल देना। लेकिन जो ऑयल पंप गरारी है मैकेनिक भाइयों, ये लोकल मत डाला करो यार। एक ही ये छोटी सी गलती की वजह से ये भाई साहब का जो गाड़ी है कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है। इसमें एक ही 80 रुपये का ओरिजिनल गरारी आता है, इस 80 रुपये के वजह से नहीं, इस 80 रुपये की वजह से पूरी इंजन की वाट लग गई। क्रैंक असेंबली, क्रैंक बेरिंग, इसका पिस्टन जो है, क्लच प्लेट वगैरह इसका, और क्लच प्लेट, और मेन इसमें जो है निकाल ही देता हूँ यार, निकल साला, आप सबको दिखा दें, ये इसका केम शाफ्ट हो गया, एकदम सूखा चल रहा था। ये केम शाफ्ट, केम बेरिंग जो है ये भी ख़राब हो गया है। और इसका चिड़िया गाइस, चिड़िया का तो बहुत ही बुरा हाल है। एक बार खोल के दिखाना मिस्त्री यार, इसी को हम लोग सबसे पहले दिखाते हैं, गियर बॉक्स को तो बाद में उतारेंगे।
तो सबसे पहले गाइज हम इस प्लेट को खोल लेते हैं जो साइड में लगा हुआ है, तो हम लोग दिखाते हैं इसके और सिस्टम का क्या हाल हो रखा है। केम साफ देखो गाइज, कैसे बेरिंग वगैरह एकदम पूरा ख़राब हो रखा है, जाम है। और ऐसा क्यों हुआ? पूरा सूखा चलने की वजह से। तो ये हमारा प्लेट ओपन हो गया है 2 नट ओपन करके। उसके बाद हम ये बुश ओपन कर लिए हैं गाइज। बुश वगैरह हमारा भी दोनों सेफ है। इसके बाद हम इसके जो है दोनों चिड़िया दिखा देते हैं गाइज। ये तेरी देखो गाइज, कितना बुरा हाल है, कितना गड्ढा हो रखा है सूखा चलने की वजह से। पूरा इसका जो है चिड़िया ख़राब हो चुका है, बहुत बुरी तरीके से कटा हुआ है। और हम दूसरा वाला इसका जो है चिड़िया दिखाते हैं। इसका टैपिड बोल्ट चिड़िया यानी दोनों ख़राब हो चुका है गाइज। और चलो उसको भी ओपन करो, फटाफट दिखाऊं। और ये दूसरा वाला चिड़िया है गाइस, देख सकते हैं इसका भी बुरा हाल है और पूरा कट के जो है ख़त्म हो चुका है। और बहुत यानी इसमें गाइस ये दोनों चिड़िया और ये केम साफ और इसमें वाल सील पूरा चेंज करना पड़ेगा। तो इसमें कोई शक नहीं है गाइस, ये हमारा दोनों वाल भी गड़बड़ है, तो इसको हम चेंज ही करेंगे। तो चलिए अब आप सबको दिखा दिए चिड़िया वगैरह, पूरा हमारा कैम साफ सब ख़राब है, टैपिड बोल्ट भी ख़राब है और इसमें दोनों वाल भी ख़राब है। तो इसको हम साइड में रखते हैं, इसको खराद वाले के यहाँ लेके जाएंगे। और चलिए हम इसको गियर बॉक्स को बाहर कर लेते हैं। गियर बॉक्स को बाहर करने के लिए सबसे पहले गाइज हम ये छोटा गरारी को ओपन कर लेते हैं चैन वाले। तो गाइज जो है कुछ इस तरीके से ओपन हो गया है हमारा छोटा गरारी। अब सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे एक लगा हुआ है गाइज और इसके अंदर एक यहाँ पे लगा हुआ है और 2 नट गाइज यहाँ पे लगा हुआ होगा, शायद यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये सारे खोल के फिर हम जो है गियर बॉक्स को ओपन करेंगे। तो चलिए इसके बाद हम इसको बाहर निकाल लेंगे इतने सारे नट को, उसके बाद मिलते हैं। तो गाइज हम लोगों ने जो है गियर बॉक्स को ओपन कर लिया है। 8 नंबर टिप पाने के मदद से ये सारे 8 नंबर के बोल्ट ओपन कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग करेंग को चेक करेंगे कि उसका क्या हाल है, कितना ज़्यादा बुरा हाल है। तो सबसे पहले हम सारे नेट को ओपन कर लेते हैं। धारा वही गाइज हमने सारे बोल्ट को ओपन कर लिया है। अब इसके दोनों चेम्बर को अलग करते हैं, उसके बाद देखते हैं इसका क्या हाल है। इसको दबाओ यार। गाइज ये हमारा हो गया क्लच प्लेट वाला चेम्बर और ये हमारा हो गया क्रैंक। गाइज एक बार अच्छे से चेक करवाते हैं। इसमें इतना ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, इसीलिए खड़ कर रही थी आवाज़। और ये हमारा जो है क्रैंक हो गया। इसमें ये गाइज दोनों बेरिंग चेंज होंगे और ये कनेक्टिंग राड। तो ये हमारा हो गया क्रैंक जो इसमें चेंज होने वाले हैं। और उसके बाद हम लोग गियर को चेक कर लेते हैं, सारे गियर के दांती को। और वहाँ पे भैया 10 नंबर का पहले बोल्ट खोलो उधर से। ये हो गया हमारा गाइज गियर,
जो कि दाती वगैरह अभी सारे सही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और गाइस यहाँ पे एक 10 नंबर का बोल्ट लगा हुआ है, उसको ओपन करेंगे तभी हमारा गियर ड्रम और गियर बाहर आएगा। तो गाइस हमारे सारे गियर जो हैं बाहर आ गए हैं। गियर में कोई दिक्कत नहीं है गाइस, गियर हमारे सब अभी सेफ हैं। और हम लोग इसी वक्त गियर सेलेक्टर को भी चेक कर लेते हैं। गाइस गियर सेलेक्टर भी हमारा अभी एकदम सही है, मोटे मोटे सारे दाती हैं, एक भी नहीं घिसा हुआ है। तो चलिए गाइस, ये हम लोग फुल इंजन डिसअसेंबल का वीडियो बनाए हैं। ज़्यादातर हेल्पफुल होने वाला है जो लड़के अभी सीख रहे हैं। और इसमें कुछ बातें ऐसी थी कि सभी मैकेनिक भाइयों के लिए बहुत ही अच्छी बातें थी और अच्छी जानकारी थी, जो कि ऐसा गलती ना करे कोई। और गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। गाइस इसके बाद हम ये क्रैंक और ब्लॉक और हेड को लेके जाएंगे खराद वाले के पास, उसको रिपेयर करवा के लाएंगे। उसके बाद गियर कैसे फिट होगा और पिस्टन कैसे फिट होगा, रिंग कैसे लगेगा, टाइमिंग चेन कैसे लगेगा, एक एक वीडियो अच्छे से एक्सप्लेन करके बताएंगे कि क्या कैसे फिट होगा। तो यहीं पे वीडियो अब समाप्त करते हैं। अब जो है हम जब ये खराद वाले यहाँ से काम करा के लाएंगे, उसके बाद एक एक पार्ट को फिट करेंगे, उसका वीडियो बना के डालेंगे। तो चलिए, धन्यवाद।